Welcome students, I am Avantika from AVS Knowledge Session. And students, today let us start the sixth poem of class 10th English first flight book, Amanda. Students, this is a beautiful poem written by Robert Kleene, and I'm sure that while I will go through the poem, all of you will surely relate with the poem. At some point of time, you must have felt like this girl Amanda in the poem. Okay, this poem, students, depicts the state of mind of a little girl Amanda. Okay, and this girl, like every other little girl, is, you know, continuously advised and instructed by her parents, and that is something that she does not like. To start with the introduction, let me tell you, students, in the poem, the poet Robert Kleene says that a child should never be denied freedom. Okay, ek child ko freedom hamesha milna chahiye. Never be denied means usse kabhi mana nahi karna chahiye, deny nahi karna chahiye for freedom. And the poem deals with the upbringing of a child whose name is Amanda. And while we'll read the poem, students, aapko pata chalega about the struggles faced by this child Amanda and also the state of mind of every child, students. So on your page 61 of your first flight book, you will find this beautiful poem. Every child feels that she or he is controlled and instructed not to do one thing or another, है ना? हर एक को लगता है कि मेरे parents हमेशा control करना चाहते हैं, है ना? You too may feel that your freedom is curtailed. Curtailed क्या होता है students? किसी भी चीज़ पे foundation लगाना, limit लगा देना, okay? So write down some of your things जो आप करना चाहते हैं, but आपके parents या elders do not allow you to, okay? Sometimes you may want to roam out at night, है ना, but maybe your parents won't allow you for that, है ना. So make a list of those things and then calculate, and you know, you have to think practically whether you will allow those things to your younger siblings. क्या आप अपने छोटे भाई बहन को वो freedom allow करेंगे, है ना? तभी आपको पता चलेगा students how parents think. Okay, so अगर आप रीड करेंगे क्लास में, अगर हम रीड करते तो हम कैसे करेंगे कि दो स्टूडेंट्स, एक पेरेंट का रोल प्ले करे और एक अमांडा का रोल प्ले करे. बट अभी मैं आपको समझा रही हूँ, सो आई विल बी रीडिंग दिस पोएम फॉर यू. ओके, एंड यू आर इन फॉर अ सरप्राइज. ओके, देखते हैं क्या सरप्राइज है पोएम में हमारे लिए. डोंट बाइट योर नेल्स अमांडा, डोंट हंच योर शोल्डर्स अमांडा, stop that slouching and sit up straight Amanda. So students, very well, hame kya dikh raha hai, exclamation marks hai na, that shows us that isko commands mil rahe hain. Kisko? Amanda ko, ek elder, probably hum kahenge mother of Amanda, is instructing her not to bite her nails, is instructing her to sit in a better posture. Okay, हंच योर शोल्डर्स का क्या मतलब होता है? आगे की तरफ झुका के. ओके, स्लाउचिंग भी वही चीज़ होती है बेटा, कि हम बॉडी को स्ट्रेट ना रख के बहुत ही एक यू नो बहुत रिलैक्स मैनर में, बहुत ही काम मैनर में छोड़ देते हैं. तो ऐसा अगर हम हर टाइम बैठेंगे बेटा, दैट इज़ नॉट गुड फॉर आर बॉडी पोस्चर. एंड दैट इज़ वाई द मदर इंस्ट्रक्ट्स अमांडा टू सिट इन अ बेटर पोजिशन एंड सिट अप स्ट्रेट. ऑल राइट, अंडरस्टूड? Now students, the next stanza is very important and you can very well see कि देखिए यहाँ पे क्या है, brackets हैं जिसको हम parenthesis कहेंगे. okay, क्या कहेंगे? parenthesis. ये किस लिए use करते हैं हम? we use it when the lines are not spoken. okay, ये जो first stanza था ये तो कोई elder या mother speak कर रहा था बेटा, but जो next stanza है, bracket में जो stanza है, that is not spoken. These lines are imagined lines. Okay, these are the thoughts which the girl is thinking. Okay, let's read on. There is a languid emerald sea where the sole inhabitant is me, a mermaid
ड्रिफ्टिंग ब्लिसफुली। ओके, सो आप दोनों अगर स्टैंजास को अगर कंपेयर करें बेटा तो बहुत ज़्यादा कंट्रास्ट है। ठीक है, फर्स्ट में तो बहुत लाउड और एक इंस्ट्रक्टिंग वॉइस इज देयर, बट इन द सेकेंड स्टैंजा इफ हैव टू से इट इज एक्सट्रीमली काम एंड कंपोज्ड थॉट्स विच आर बीइंग थॉट ऑफ। देखिए, देयर इज अ लैंग्विड एमरल्सी विच मीन्स द गर्ल इज थिंकिंग अबाउट अ पीसफुल एनवायरमेंट। ओके, लैंग्विड मीन्स रिलैक्सड एंड एमरल्ड सी, एमरल्ड क्या होता है, एमरल्ड एक्चुअली मीन्स स्टोन होता है ग्रीन कलर का। ऑल राइट, तो यहाँ सी को हमने एमरल्ड बोल दिया। ग्रीन सी मीन्स सी विच हैज़ नॉट बीन डिस्टर्ब्ड बाय एनीवन। ओके, बहुत टाइम हो गया है, वहाँ पे कोई आया गया नहीं है। ऑल राइट, नो वन हैज़ विजिटेड दैट सी फ्रॉम अ लॉन्ग टाइम। सो दिस गर्ल अमांडा वॉन्ट्स टू बी एट अ प्लेस which is not disturbed by anyone, okay, and where the sole inhabitant is me. That means she wants to live alone and peacefully. And what she wants to be? She wants to be a mermaid, okay, वो एक mermaid बन के रहना चाहती है। So students, now Amanda has used her imagination as an escape point from, you know, the routinely commands of her parents, and she finds peace in her own created dream world. Okay, kaisa dream world where there are no restraints, jahan pe koi rok tok nahi hai, and that is why she has imagined herself to be a joyful mermaid who's sailing, hai na, jo ek aisi mermaid jo bina kisi, you know, confines ke, boundaries ke, aram se sail kar rahi hai. Drifting blissfully means the mermaid is sailing without any boundaries and she is sailing alongside the soft waves of the green sea. है ना, कैसा एक ड्रीम वर्ल्ड उसने क्रिएट किया। नाउ नेक्स्ट स्टैंजा बेटा, डिड यू फिनिश योर होमवर्क अमांडा, डिड यू टाइडी योर रूम अमांडा, आई थॉट आई टोल्ड यू टू क्लीन योर शूज अमांडा। नाउ स्टूडेंट्स, अमांडा इज नाउ यू नो बीइंग आस्क्ड वेदर उसने अपना होमवर्क फिनिश किया या नहीं किया, अपना रूम टाइडी की है या नहीं किया, शूज़, वेदर शी क्लीन्ड हर शूज़ और नॉट। ओके, सो दीज आर अ सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस विच टेल अस कि शी हैज़ टू ओन अप फॉर सम रिस्पॉन्सिबिलिटीज, है ना। और आप देखेंगे बेटा हर लाइन के एंड में उसका नेम इज यू नो बीइंग कॉल्ड, सो हर नेम इज बीइंग कॉल्ड अगेन विद एन एक्सक्लेमेशन मार्क। दिस शोज अस दैट पेरेंट्स सीम टू बी लूजिंग देयर कूल नाउ। ओके, पेरेंट्स क्या कर रहे हैं, पेरेंट्स को भी अब गुस्सा आ रहा है उस पर, बिकॉज एक्सक्लेमेशन मार्क क्वेश्चन मार्क दिस शो अस दैट द पेरेंट्स आर अनेबल टू यू नो गेट द सेम रिस्पॉन्स फ्रॉम अमांडा। आई एम एन ऑर्फन रोमिंग द स्ट्रीट, आई पैटर्न्स ऑफ डस्ट विद माई हस्ट बेयर फीट, द साइलेंस इज गोल्डन, द फ्रीडम इज स्वीट। नाउ स्टूडेंट्स, अमांडा इज अगेन लॉस्ट इन हर ओन वर्ल्ड, और अपने क्योंकि वो ड्रीम वर्ल्ड में खोई हुई है, उसे फ्रेश लिस्ट ऑफ इंस्ट्रक्शंस मिल रही है, एंड शी वांट्स टू बी अवे फ्रॉम दिस ऑल यू नो डेली रूटीन, एंड देयरफॉर उस वो क्या बोलती है, दैट आई एम एन ऑर्फन। ऑर्फन यहाँ पे डज नॉट मीन दैट शी डज नॉट लाइक्स हर पेरेंट्स, बट वो खुद को परसीव कर रही है एज एन ऑर्फन हु रोम्स द स्ट्रीट्स, है ना, एक ऑर्फन चाइल्ड जिसके ऊपर ज़्यादा फाउंडेशंस नहीं होती हैं। तो दैट इज़ वाई शी कंपेयर्स हर सेल्फ टू एन ऑर्फन हु इज़ रोमिंग ऑन द स्ट्रीट्स, एंड एक ऐसा ऑर्फन हु इज़ मूविंग एमलेसली विदाउट एनी पर्पस, उसको भी वैसा ही रहना है विदाउट एनी पर्पस, उसको इतना यू नो परफेक्ट नहीं रहना जैसा उसके पेरेंट्स चाहते हैं। ओके, एंड शी सीम्स टू बी हैप्पी वाइल शी ड्रॉज पैटर्न्स, है ना, लिखा है ना आई पैटर्न्स ऑफ डस्ट, मतलब जो मिट्टी है उस पर वो अपने पैर से कुछ पैटर्न्स बना रही है बेटा, बेयर फीट, है ना, नंगे पाँव बैठी है वो, शी इज़ नॉट वेयरिंग हर फुटवेयर्स। सो हर्श होता है क्वाइट, हर्श मीन्स क्वाइट ओवर हियर, सो शी इज़ यूजिंग हर फीट टू ड्रॉ सम पैटर्न्स ऑन द सॉफ्ट डस्ट, एंड शी सेज दैट द साइलेंस इज गोल्डन, द फ्रीडम इज स्वीट। दैट मीन्स ये कंपेरिजन है बेटा कि यहाँ पे जो साइलेंस उसको मिल रहा है by you know in losing in her you know dream world, that silence is very precious for her, like इसीलिए बोला है golden, ठीक है, और freedom is sweet, that means she wants to be free and she wants to be uninterrupted by anyone. Okay,
Don't eat that chocolate, Amanda. Remember your acne, Amanda? Will you please look at me when I'm speaking to you, Amanda? Okay, now beta, Amanda is stopped by her parents. है ना, उसको रोका जा रहा है चॉकलेट खाने से, because उस चॉकलेट की वजह से पहले उसको क्या हुआ था, एक्ने भी हो गया था. ओके, सो अमांडा इज स्टिल लॉस्ट इन हर ओन थॉट्स एंड शी डज नॉट केयर टू लुक अप. उसको ध्यान ही नहीं है कि उसके पेरेंट्स डांट भी रहे हैं, वो अपने वर्ल्ड में शी इज लॉस्ट एंड दैट इज वाई उसकी जो केयरलेसनेस है इट एंगर्स द पेरेंट्स. उसको और गुस्सा दिलाती है उसके पेरेंट्स को. एंड द पेरेंट्स और मदर यू से दे आस्क फॉर हर अटेंशन. है ना, इफ द चाइल्ड इज बींग स्कोल्ड, अगर डांटा जाता है और वो फेस टू फेस कॉन्टैक्ट भी ना करे आई टू आई, तो वो और ज़्यादा ये ना गुस्सा दिला देता है. तो सेम इज द सिचुएशन विद अमांडा नाउ, एंड लेट्स सी हाउ डज अमांडा रिस्पॉन्ड. आई एम अ रैपुंज़ल, आई हैव नॉट अ केयर, लाइफ इन अ टावर इज ट्रैंक्विल एंड रेयर, आई सर्टेनली नेवर लेट डाउन माई ब्राइट हेयर. Now, beta, Amanda is still lost in her dreams and she pictures herself. इसने खुद को अब क्या picture कर लिया, क्या imagine किया? To be the long golden haired Rapunzel. है ना, आप सबने story शायद सुनी तो ज़रूर होगी, है ना, about the Rapunzel. उसको एक castle में रोका हुआ था and एक बहुत ही tall tower था जहाँ पे कोई gate ही नहीं था आने जाने का. Okay, and she was unaware of the outside world. ठीक है, तभी बोला है टावर इज ट्रैंक्विल एंड रेयर. ओके, तो ऐसी जगह वो रहती थी जो बिल्कुल काम और रेयर जगह थी, उसका कोई कॉन्टैक्ट नहीं था आउटसाइड वर्ल्ड से, और वो भी यही चाहती थी. है ना, अमांडा भी ये चाहती थी, शी वॉन्टेड टू लिव अलोन एंड अ पीसफुल लाइफ एंड देयरफॉर शी फील्स दैट यू नो रैपुंज़ल्स लाइफ मस्ट हैव बीन वेरी पीसफुल एंड फैंटास्टिक इन द टावर. एंड एक्चुअल स्टोरी व्हाट रैपुंज़ल डिड, शी लेट डाउन हर हेयर, उसने अपने हेयर को नीचे करके और फिर वो एस्केप कर गई थी टावर से. है ना, एंड शी बिकेम लाइक ऑल ऑफ अस, वो नॉर्मल ह्यूमन बींग्स की लाइफ जीने लगी थी सबके साथ. बट आर रैपुंज़ल, हमारी जो अमांडा हैं, ये क्या कह रही हैं, आई विल सर्टेनली नेवर लेट माई हेयर डाउन. ठीक है, दैट मीन्स दैट शी इज इन नो मूड टू यू नो be I would say poked, being nagged, या फिर being instructed, and she wants to be lost like Rapunzel. She does not want any relation or contacted to be with the outside world. ठीक है, she does not want any connection right now because she wants to live a lazy, a peaceful life which she feels is perfect. Okay, stop that sulking at once, Amanda. You are always so moody, Amanda. Anyone would think that I nagged at you, Amanda. Now, beta, see the parents, they keep on instructing Amanda, hai na, about the do's and don'ts. But Amanda remains lost in her own dreams. Or sulking ka kya meaning hai yahan pe? When you show some, bad temper. Aap bad temper apne face se show kar rahe hain. Theek hai? So that is how her bad temper makes her mother to instruct her कि वो ऐसा ना करे. And the mother says that why she is not reacting and she is annoyed from the parents. उसके parents को ये समझ आ गया है. Okay, and her behavior has made her parents look bad. है ना, और वो parents अपनी image के बारे में थोड़े से अब concerned है. And mother, you may say, says, हालांकि बेटा देखिए पूरी poem में never once it has been told कि उसकी mother हैं ये, but we know, we are just assuming that it is her mother or parents. Okay, so now third line में last stanza के third line में आप देखिए, anyone would think that I nagged at you, Amanda. Nag क्या होता है, continuously किसी को एडवाइस देते रहना या डिमांड करना या पोक करना, उसको नैग बोलते हैं. सो नाउ द मदर इज क्वाइट कंसर्न दैट इफ दे विल सी द चाइल्ड अनॉयड इन अ बैड मूड, सो दे वुड सी दैट द पेरेंट्स आर नॉट कीपिंग द चिल्ड्रन इन अ गुड मैनर, दे आर नॉट कीपिंग द चाइल्ड हैप्पी. दैट इज व्हाई द पेरेंट्स वॉन्ट अमांडा टू अंडरस्टैंड दिस एंड अंडरस्टैंड टू बी रिस्पॉन्सिबल इन लाइफ. और तभी से एक अर्ली लाइफ से ट्रेनिंग स्टार्ट करी है अमांडा की, कि वो अपने रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को
परसीव करे, रियलाइज करे, है ना. द मदर द पेरेंट्स दे ऑलवेज वॉन्ट गुड ऑफ द चिल्ड्रन, दैट इज वाई. अगर वो टोकेंगे नहीं, रोकेंगे नहीं, तो लेटर ऑन प्रॉब्लम होगी ना बेटा. अमांडा को क्या, किसी भी बच्चे को, किसी भी चाइल्ड स्टूडेंट को, है ना, अगर आपको कोई भी ना टोके आपके घर पे, और फिर अचानक आपको आगे जाके प्रॉब्लम होगी, है ना. अगर आप बहुत ज़्यादा यू नो फ़ोन यूज़ कर रहे हैं आजकल, कुछ भी अगर ऐसी चीज़ है जिस पे अगर पेरेंट्स नहीं वॉच आउट करते, तो मोमेंटरी प्लेजर वो आपको दे सकती है वो चीज़, बट इन द लॉन्ग रन दैट माइट क्रिएट प्रॉब्लम्स फॉर यू. So this is the poem, but from the, you know, point of view of a child, the poet wants us to understand that there is certain freedom which should be granted to every child, and upbringing mein there are a lot of things jo kisi bhi child ki upbringing ke time hame dhyan rakhna chahiye. Now students, hum kai baar discuss karte hain about the poetic devices, so we'll do the same right now also. See, the very first poetic device that has been used in the poem is, students, alliteration. Hai na? Alliteration means repetition of a sound in the beginning of a word in each line. Okay? So, yahan pe aap dekhiye, stop that slouching and sit up straight. The sound S is repeated. Hai na? So, alliteration hai beta. Then again, there is a line, I thought, I told you to clean. Okay, that line. उसमें आई एंड टी बोथ द साउंड्स आर रिपीटेड, है ना, मोर देन वंस मीन्स रिपीटेड, सो एलिट्रेशन इज देयर. एंड वंस मोर इज स्टॉप दैट सल्किंग एट वंस, सो अगेन द साउंड एस. ज़रूरी नहीं है बेटा बिल्कुल साथ में यूज़ हो, अगर एक लाइन में फुल स्टॉप भी आ जाती है फिर भी अगर वो आस पास हैं तो भी हम एलिट्रेशन यूज कहेंगे उसको. ओके, सी अनदर पोएट्री डिवाइस इज यूज हियर इज अल्यूजन. Allusion, which sounds similar to illusion, है ना. Illusion क्या होता है, you know, fake image, you may say, है ना. Similar, allusion is a poetic device where a different image from reality is being created. So Amanda ने खुद को compare किया है with a mermaid, with a Rapunzel. So these, I would say that these figures are not real figures, characters, these are fictional characters. So we'll say allusion is being used. And when we say silence is golden, freedom is sweet. So comparison hua hai na. So the literary device used in these particular lines is metaphor, students. Okay, direct comparison hai, that is why. Aur beta ek aur cheez agar hum kahe, rhyme scheme kya hai? Rhyme scheme is, dekhiye, if I have to talk about the lines, so let us discuss that also. देखे बेटा, अमांडा अमांडा है ना, ये क्या है, ए है. ओके, ए, जस्ट वेट. ओके, सो ए, अमांडा अगेन ए, सो स्ट्रेट, ये अलग साउंड है, ये बी हो गया, और अगेन अमांडा है तो ये ए हो गया. अब इसमें हमें कोई एग्जैक्ट राइम स्कीम नहीं समझ आ रही, बिकॉज नेक्स्ट स्टैंजा आप देखेंगे कुछ और चेंज है. सी मी ब्लिसफुली, ये तीनों साउंड सेम है ना, है ना. सिलेबल अगर आप बात करें, सी मी फ्ली, तो सेम साउंड है, तो ये तीनों होंगे सी सी एंड सी. तो इसका राइम स्कीम क्या होगा स्टूडेंट्स, ए ए बी ए सी सी सी. ठीक है, थोड़ा सा गैप देंगे आप सी से पहले, तो ऐसे आप राइम स्कीम इसका लिखेंगे. देखिए राइम स्कीम, ओके, ए ए बी ए सी सी सी. और अगर हम किसी और उसमें भी देखें स्टैंजा में, तो भी यही होगा, ए ए बी ए स्ट्रीट फीट स्वीट. तो ये क्या हो गया, सी सी सी. ऑलराइट स्टूडेंट्स, आई होप यू हैव अंडरस्टूड द पोएम थॉरली. इफ़ यू हैव एनी डाउट एनी क्वेरीज, यू मे राइट योर कमेंट्स इन द कमेंट सेक्शन. एंड टिल देन, रीड द पोएम अगेन, एक्सप्लेन द पोएम टू एनी ऑफ योर फैमिली मेम्बर्स, और राइट इट समवेयर इन योर ओन लैंग्वेज फॉर बेटर अंडरस्टैंडिंग. टिल देन, स्टे सेफ एंड टेक केयर.